यार गाड़ी आपकी जितनी मर्ज़ी महंगी हो, लेकिन जब तक ओमान में ये मखलूक आपकी गाड़ी पर बैठ ना जाए ना, इसको चैन नहीं आता। गल्फ़ वालों को ये चीज़ समझ आएगी। और गल्फ़ वाले बाकी भी बताओ कि भाई कहाँ कहाँ पे ये सीन होता है, कमेंट करके। सऊदीया, दुबई, बहरीन, कुवैत, कतर, क्या ये सीन वहाँ पर भी है, या ये सिर्फ ओमान वालों को नेमत मिली हुई है कि हर गाड़ी पे ना, किसी की भी गाड़ी हो जितने से जितनी महंगी हो भाई, यहाँ पे बिल्ली ने उसके ऊपर चढ़ के ज़रूर बैठना है।